तो जैसे कोरोना चल रहा है, तो कोरोना के लिए मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है वो है काढ़ा। क्योंकि नॉर्मली सभी को आजकल खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार सब कुछ हो रहा है। इवन मुझे तक हो रहा है, हमारी फैमिली में हो रहा है। तो मैंने सोचा कि काढ़ा बनाती हूँ, लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो आप भी ये काढ़ा बनाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, ताकि हेल्पफुल हो। मतलब दवाई तो अपना काम करेगी, लेकिन साथ में आप काढ़ा भी बना के दे सकते हैं। बना के नहीं दे सकते, बिल्कुल काढ़ा आपको पीना चाहिए, काढ़ा क्योंकि बहुत ज़रूरी है। और प्लीज़ जो जो चीज़ें मैंने यूज़ की हैं, आप वो सारी चीज़ें यूज़ कीजिएगा। किसी चीज़ को भी स्किप करने की मत सोचिएगा। जो चीज़ स्किप करनी होगी वो मैं आपको बता दूँगी, लेकिन जो चीज़ यूज़ ज़रूरी करनी है वो मैं आपको बता रही हूँ। मुझे पापा के लिए काढ़ा बनाना है, इसलिए मैंने सोचा आप लोग के साथ भी शेयर कर दूँ। तो मैंने जो चीज़ ली है वो मैंने ली है काली मिर्च। काली मिर्च ये मैंने 3 लोगों के हिसाब से मैं सामान ले रही हूँ। आप जितने लोगों के लिए बनाना है या सिंगल लोगों के लिए बनाना है तो चीज़ें कम कर सकते हैं। तो मैंने काली मिर्च के दाने लिए हैं। यहाँ पर मैंने काली मिर्च पाउडर नहीं लिया है, क्योंकि मतलब मैं कोशिश कर रही थी कि जितनी ज़्यादा घर से चीज़ें मिल सके मैं वही यूज़ करूँ। तो मैंने काली मिर्च ली है, काली मिर्च के दाने लिए हैं। मैंने 3 लोगों के हिसाब से लिए हैं, क्योंकि मुझे 3 लोगों के लिए काढ़ा बनाना है। और फिर मैंने लौंग ली है, लौंग के कुछ दाने लिए हैं। दालचीनी है, ये आपको यहीं मिल जाएगी। और ये तुलसी के पत्ते इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि तुलसी नॉर्मली सभी के घर में तुलसी होती है, तो तुलसी के पत्ते आप ज़रूर ऐड कीजिएगा इसमें। और ये है इलायची मैं आपको अभी बताऊंगी कि सब चीज़ को यूज़ कैसे करना है। मैं आपको अभी पहले बता दे रही हूँ कि हमें क्या क्या चीज़ चाहिए। और ये है अदरक बहुत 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 फ़ायदेमंद होता है, खांसी के लिए, जुकाम के लिए, सब चीज़ों के लिए अदरक बहुत फ़ायदेमंद है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो इसमें है वो है ये हल्दी। हमने घर में लगा रखी है हल्दी, माँ ने लगा रखी है हल्दी। तो हल्दी अवॉइड कीजिएगा कि मतलब कोशिश कीजिएगा कि यही हल्दी, मतलब जो घर की कच्ची हल्दी होती है वही हमें मिल पाए। अगर इन केस अगर नहीं है कच्ची हल्दी, तब आप घर वाली हल्दी, मतलब ये मार्केट वाली यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक हो कि आप कोशिश कीजिएगा कि यही हल्दी यूज़ की जाए। ओके, इसके आगे मैं आपको बताती हूँ इसको सब सही करने के बाद। तो मैंने हमाम दिस्ता से काली मिर्च को पीस दिया है। हल्दी को बहुत अच्छे से धो के ग्रेट कर लिया है, अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। और अदरक की क्वांटिटी मैंने थोड़ी बढ़ा दी, क्योंकि अदरक अच्छा होता है, इसलिए मैंने अदरक थोड़ा सा पत्तों को धो चुकी हूँ। और इलायची को मैं हाथ से मैंने तोड़ दिया है, क्योंकि उस टाइम पे वीडियो बनाते वक्त मैं तोड़ के दिखा नहीं सकती हूँ, ये हाथ में कैम होगा। और दालचीनी के छोटे छोटे पीसेस कर दिए हैं बस। और अब आगे की प्रोसेस मैं आपको बताती हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी लिया है, बड़ा गिलास, 1.5। अब इसमें धीरे धीरे करके चीज़ें ऐड करने जा रहे हैं। फ्लेम लो ही रखिएगा पहले। इसमें मैं 3 से 4 लौंग डाल रही हूँ। बस 3 से 4 मैंने लौंग डाल दी है। और अगर आप ये किसी छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो हर चीज़ की क्वांटिटी कम रखिएगा, क्योंकि ये मैं बड़े के हिसाब से बना रही हूँ, तो आप कम रखिएगा। इसके बाद हमने जो कच्ची हल्दी ग्रेट की थी वो डाल दी है मैंने। देखिए, कच्ची हल्दी डाल के पूरा कलर ही चेंज हो गया है, क्योंकि कच्ची हल्दी प्योर में आती है, तो इसलिए कच्ची हल्दी डाल के क्या पूरा कलर ही चेंज हो गया है। तो आप भी कोशिश कीजिएगा कि कच्ची हल्दी हो पाए आस पास से कहीं से। उसके बाद मैं डाल रही हूँ अदरक आप जितना चाहें उतना अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं, ज़्यादा अदरक भी नहीं, मतलब कम, लेकिन डालिए अदरक। फ्लेम कम ही कर रखा है अभी। अब जो इलायची मैंने तोड़ रखी थी, हाथ से तोड़ के ही डालिएगा उसको। यस,
आई डोंट नो लाइटिंग अच्छे से दिख रही नहीं दिख रही है, क्योंकि फिर डाल दिया मैंने तेज पत्ता 3 ही लिए हैं, और फिर मैंने डाल रखी है दालचीनी। इसमें डाल रही हूँ काली मिर्च, जो काली मिर्च हमने पीस रखी थी। ओके, अब सही है। अब मैंने फ्लैश ऑन कर दिया, पहले फ्लैश ऑन नहीं किया था क्योंकि इतना बनाते वक्त ध्यान नहीं रहता। ओके, अब मैं डाल रही हूँ तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते बहुत ज़्यादा अहम रोल अदा करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा। अगर हाँ, इसमें एक और चीज़ ऐड कर सकते हैं, अगर आपको खांसी हो रही है, आपके किसी फैमिली वाले को खांसी चल रही है, तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं अजवाइन। मैंने ऐड नहीं कर रखी है, अगली बार ऐड करूँगी। अगर लगे कि मुझे ऐड करना चाहिए तो मैं ऐड करूँगी, लेकिन अभी मैंने अजवाइन ऐड नहीं कर रखी है। मेरी माँ की रेसिपी है, मैंने सोचा कि ट्राई करती हूँ आप लोग के साथ, क्योंकि मेरी मम्मा को खुद अभी खांसी चल रही है, पापा को भी, तो ये सही है। ओके, अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़े टाइम के लिए मीन्स थोड़ा टाइम 10 मिनट्स के लिए इसको ऐसे ही पकने देंगे। मीन्स जब तक कि सारी चीज़ें अच्छे से इसमें मिक्स ना हो जाए, हम इसको 10 मिनट के लिए बंद करके छोड़ देते हैं। मिनट्स के लिए मैं इसको पकने के लिए छोड़ दे रही हूँ, और मैं आपको 10 मिनट्स बाद दिखाती हूँ। देखिए रंग कलर पूरा चेंज हो गया है, देखिए पूरा कलर चेंज हो चुका है। तो अभी 5 मिनट के लिए और पकाते हैं इसको हम, ताकि और अच्छे से सारे जितनी भी सारी चीज़ें डाल रखी हैं वो और अच्छे से मिक्स हो जाए। ओके, तो थोड़ी देर और पकाते हैं, 5 मिनट। 10 मिनट हो चुका है, और सीरियसली बहुत अच्छी स्मेल आ रही है, बहुत ज़्यादा अच्छी स्मेल आ रही है, और कलर पूरा चेंज हो चुका है, पूरा चेंज। तो ये बन चुका है, रेडी है। यहाँ पर 3 कप निकाला गया है, मैंने पापा के लिए, एक माँ के लिए और एक अपने लिए। ये मेरा मिनी कप है, मिनी कप इसलिए क्योंकि मुझे नहीं पसंद ना चाय ना दूध, खाना तो बिल्कुल भी नहीं, लेकिन पीना पड़ेगा इस टाइम। और हल्दी बच चुकी है, हल्दी अगली बार के लिए काम आएगी। ओके, तो इसको मैं छान लेती हूँ। ओके, मैं छानती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कलर देख लीजिए आप, बहुत ज़्यादा अच्छा कलर आया है, क्योंकि सारी चीज़ें मिक्स हो गई होंगी अच्छे से। मैं पहले सब में डाल देती हूँ, फिर आपको कंटिन्यू करती हूँ। ओके, तो मैंने तीनों के लिए कर दिया, एक्सेस रह चुका है, इसको हम साइड रख देते हैं। मैंने अपने लिए बहुत ही कम लिया है, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, लेकिन लेना पड़ेगा क्योंकि खांसी जुकाम आजकल हो रहा है। अब इसमें इम्पोर्टेंट बात यह है कि कोई तो ऐसे ही पीना चाहेगा जो पी सकता है, लेकिन अगर आपको इसमें थोड़ी शुगर ऐड करनी है तो शुगर की जगह आप इसमें थोड़ा सा शहद को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी मैं हनी ऐड कर दी हूँ, लिटिल, क्योंकि पापा को पसंद नहीं है, तो बहुत ही कम मैं हनी ऐड करूँगी, पापा के उसमें बहुत कम हनी ऐड करूँगी। क्योंकि चीनी भी डाल सकती हूँ, लेकिन चीनी बहुत कम अपने उसमें, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद, और ज़्यादा माँ के उसमें, क्योंकि माँ को शुगर पसंद है। आप इसमें चाहे तो लेमन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं लेमन अवॉइड कर रही हूँ अभी, क्योंकि मैं लेमन का दे चुकी हूँ पापा लोगों को। तो बस यही, तो पापा वो करते हैं पीने में, नहीं पीना, इसलिए पापा को बड़े कप में दे रखा है, ज़बरदस्ती पिलाना पड़ता है यहाँ। ओके, तो आप लोग भी बनाइए ये, आगे मैं इसके बाद मिलती हूँ आपसे। ओके, तो खाना बन चुका है,
अभी 1:27 हो चुका है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है जैसे अभी 8 ही बजे हैं। तो ये है कि कुछ टाइम से तबीयत ख़राब चल रही है लिटिल। तो इम्यून अपनी बढ़ाइए, इम्यून सिस्टम अपना थोड़ा वो लीजिए, इसलिए काढ़ा पीजिए। अगर आपको थोड़ा सा भी लग रहा है कि आपकी फैमिली में किसी को, घर में किसी को भी खांसी जुकाम या अपनी बॉडी में चेंजेस लग रहे हैं, वीकनेस हो रही है, तो प्लीज़ डॉक्टर को दिखाइए, मेडिको से दवाई लाइए। कोई दवाई ऐसी है जो कॉमन हो चुकी है। आप ग्लोई का जूस भी पी सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। या कोई सामान लाना है, बहुत इम्पोर्टेंट है, तब भी घर से निकलिए, अदरवाइज़ घर से मत निकलिए। और पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपसे कह रही हूँ पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, और मैं खुद पैनिक हो रही हूँ। बस ये है कि जैसे पिछली बार हुआ था बहुत ज़्यादा, फिर सही हो चुका था, तो इस बार भी सही हो जाएगा। और अपना ध्यान रखिए, क्योंकि फैमिली में अगर एक इंसान को होता है तो होगा तो वो एक को, लेकिन उससे क्या होगा, पूरी फैमिली इफ़ेक्ट हो जाती है। इसलिए अपना ध्यान रखिए, जब आप खुद सही होंगे तब आप दूसरों का ध्यान रख पाएंगे। इसलिए सेफ रहिए, घर पे रहिए, और अपने घर वालों को बाहर मत निकलने दीजिए, जोर ज़बरदस्ती घर में बांध दीजिए, लेकिन निकलने मत दीजिए घर से बाहर। पापा मम्मी को तो कतई भी नहीं निकलने देना है बाहर, ओके। और मैं आपको अपना काढ़ा दिखाऊं, मुझे क्योंकि पसंद नहीं है। ये बहुत ज़्यादा मिनी कप है, इतना छोटा, लेकिन मुझे नहीं पसंद है, इसलिए इतना इनफ है मेरे लिए। और मास्क वेयर कीजिए, ये तो कॉमन सी बात हो गई। और काढ़ा बना के पीजिए, बच्चों को भी पिलाइए। क्वांटिटी थोड़ी कम कर दीजिएगा, जब आप किसी बच्चे के लिए बना रहे हो तो चीज़ों की क्वांटिटी, हल्दी अदरक उतना ही रहना चाहिए, लेकिन जैसे लौंग है, जिससे तीखा लगे, वो चीज़ें कम कर दीजिएगा, लौंग काली मिर्च, और सब उतना ही सही है। और एक दिन में 2 से 3 टाइम तो ज़रूर पीजिए इसको। थैंक यू, और सेफ रहिए। बाय।